الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان سيدنا محمدا عبده ورسوله ارسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا فصلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا كثيرا اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون وقال عز وجل يا ايها الذين امنوا ادخلوا في السلم كافه ولا تتبعوا خطوات الشيطان انه لكم عدو مبين محترم بزرگوں دوستو عزیزوں اور بھائیوں یہ آپ کو معلوم ہے کہ گزشتہ جمعہ میں یہاں حاضر نہیں ہو سکا تھا اور اس کی وجہ بھی شاید آپ کو معلوم ہوگی کہ تنظیم اسلامی کا سالانہ اجتماع بہاولپور میں منعقد ہو رہا تھا 19, 20 اور 21 کو لہذا میں وہاں حاضر تھا اس سالانہ اجتماع میں اور اس سالانہ اجتماع میں میرے ذمے جو موضوع تھا وہ تھا کہ سیکولرزم کی تباہ کاریاں اور ان کا علاج خوش قسمتی سے علامہ اقبال کی ایک نظم میرے سامنے آ گئی اور اس نے میرا کام بہت آسان کر دیا تو آج میں آپ کے سامنے اس موضوع کو بیان کروں گا اور اسی نظم کے حوالے سے تمام اشعار آپ کو پڑھ کر سناؤں گا کہ کس طرح علامہ اقبال نے تشخیص اور اس کا علاج تجویز کیا جو دو آیات میں نے آپ کو سنائی ہیں ایک تو سورۃ الزاریات کی ایک آیت ہے بڑی مشہور آیت ہے کہ وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون میں نے جنوں اور انسانوں کو اس لیے پیدا کیا کہ وہ میری عبادت کریں میری بندگی کریں اور دوسری آیت جو میں نے سورۃ بقرہ کی آپ کو سنائی اس میں ارشاد ہے کہ یا ایھا الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافہ ایمان والو اسلام میں پورے کے پورے داخل ہو جاؤ ولا تتبعوا خطوات الشیطان اور دیکھنا شیطان کے نقوش پاک کی پیروی نہ کرنا یعنی اس کے فٹ سٹیپ پر نہ چلنا کیوں انہ لکم عدو مبین یقیناً وہ تمہارا کھلا دشمن ہے اب ان دونوں آیات کو سامنے رکھ کے آپ دیکھیں کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے اور آپ کو بلکہ تمام انسانوں کو اپنی غلامی کے لیے اپنی بندگی کے لیے پیدا کیا ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ کو اپنا رب مان کر اپنے آپ کو اس کی غلامی میں دے دیں لیکن شیطان کا مشن کیا ہے ہمیں اللہ تعالیٰ کی بندگی سے اس کی غلامی سے روکنا پورا پورا بندہ بننے سے پورا پورا اسلام میں داخل ہونے سے روکتے رہنا غلام کا اصل کام ہوتا ہے اپنے مالک کو راضی کرنا اس کا کہنا ماننا اس کا ایک آسپیکٹ ہے لیکن بحیثیت مجموعی غلام کا کام کیا ہے کہ وہ اپنے مالک کو راضی کرے جیسے ایک امپلائی کا کام کیا ہے کہ وہ اپنے امپلائر کو خوش کرے اس نے بڑی محنت کی پورا اپنا ذہن اپنا جسم اپنے اوقات لگائے لیکن کسی وجہ سے اس کا باس خوش نہ ہو تو وہ سمجھتا ہے کہ یار سب ضائع ہو گیا اس کے مقابلے میں کوئی دوسرا شخص جو اتنی محنت بھی نہ کرے لیکن فار ون ریزن اور اندر اس کا باس اس سے خوش ہو تو وہ سمجھتا ہے کہ میں کامیاب ہوں
और मेहनत करने वाला आदमी भी समझता है कि यार वो बगैर मेहनत किए कामयाब हो गया, मैं कामयाब नहीं हुआ। तो हमारी जिंदगी का जो मकसद है वो अपने रब को राजी करना है। अब शैतान कहां कहां हमें रोकता है, कैसे कैसे हमें अल्लाह की बंदगी से, उसको राजी करने से रोक देता है, ये एक बड़ा दिलचस्प मौजू है। सबसे पहले तो शैतान एक कोशिश करता है कि वो किसी को अल्लाह ही पर ईमान लाने से दूर रखे। सूरत आराफ में शैतान का तरीकेकार, उसका तरीका वारदात वाज़े किया गया है कि जब उसने आदम अलैहिस्सलाम को सजदा न किया तो अल्लाह ताला ने उसकी एक्सप्लेनेशन कॉल की कि मैं जब तेरा रब हूं और मैंने तुम्हें हुक्म दिया था कि तुम आदम को सजदा कर, तुझे किस चीज ने रोका कि तू आदम को सजदा ना करे। तो उसने अपना टिपिकल अंदाज अख्तियार किया कि अर्गू किया अल्लाह ताला के सामने, और हर नाफरमान आदमी यही करता है कि तेरा हुक्म ही गलत था, तूने मुझे आग से पैदा किया, उसे मिट्टी से पैदा किया, आग सुपीरियर है, तो मेरा उसको सजदा करना बनता ही नहीं था। तो अल्लाह ताला का दफा हो जाओ, ये जो मैंने तुम्हें ऊंचा मकाम दे रखा है इससे नीचे उतराओ, और तूने घटिया हरकत की है। तो उसने दरख्वास्त पेश की कि मुझे अरब मौका दे दे क्यामत तक के लिए कि मैं साबित करूं कि इंसान को जो मकाम तूने दिया है इंसान उसका अहल नहीं है। यानी मुराद क्या थी कि मुझे इंसान तक एक्सेस दे जरा, तो मैं साबित करूंगा कि वो तेरा शुक्रगुजार नहीं होगा। तो अल्लाह ताला ने कहा जब जा दफा हो, तुझे इजाजत दी जाती है। तो उसने चैलेंजिंग अंदाज में कहा कि जिसको इज्जत देने के लिए ए रब तूने मुझे रास्ते से हटाया है, अब मैं भी उसका शिकार करने के लिए तेरे सिराते मुस्तकीम पर, तेरे सीधे रास्ते पर मोर्चाबंदी करूंगा, मोर्चा लगाकर बैठ जाऊंगा, और फिर मैं इंसानों पर हमला आवर होऊंगा, उनके सामने से, उनके पीछे से, उनके दाएं से और उनके बाएं से। वला तजीदु अक्सरहुम शाकिरीन, और ऐ अल्लाह तू इनमें से अक्सर को शुक्रगुजार नहीं पाएगा। अब पहला जो शैतान का विक्टिम बना वो हमारे बड़े मां बाप आदम अलैहिस्सलाम और हजरत हव्वा थे सलामुन अलैहा, और शैतान ने सबसे पहले उनसे नाशुक्री कराई कि अल्लाह ताला ने उनको बेहतरीन तखलीक अता फरमाई और फिर उन्हें साहिब रूह बनाया और उन्हें अशरफुल मखलूकात करार दिया। लेकिन शैतान ने उन पर यह बात वाजे करके उन्हें कंफ्यूज किया कि वो अशरफ नहीं है, फरिश्ते देखो तुमसे बेहतर हैं, वो चुटकी में आसमान पर, आसमान से जमीन पर आ जाते हैं, वो अपनी शक्ल बदल लेते हैं, तुम क्या हो। तो वो सारी अल्लाह ताला की मेहरबानी जो अल्लाह ताला ने फरमाई थी वो भूल गए और वो इस चक्कर में आ गए, हाँ ये कमी हमें अल्लाह ने छोड़ दी है। फिर शैतान ने कहा कि ये जन्नत तुम्हें कैसी लगती है, मैंने कहा बहुत मजे की, यहां रहना चाहोगे ना, जी बिल्कुल, तो मैं तो अंदर का आदमी हूं, मैं तुम्हें बताऊं कि तुम्हारे रब ने किसी बहाने से तुम्हें यहां से निकाल देना है। अब वो उसी से हाल पूछ रहे हैं कि फिर हम फरिश्ते कैसे बन सकते हैं और जन्नत में हमें ग्रीन कार्ड कैसे मिल सकता है कि हम यहां पक्की रिहाइश हमें मिल जाए। और फिर उसने वही बात करवाई जिससे अल्लाह ने उनसे उनको मना किया था। तो ये कहते हैं कि उसका पहला वार था इंसानों पर। अब हमारे साथ उसका क्या मामला है, यानी हम मुसलमान हैं, हम उसके कुछ वार तो सह चुके हैं और कामयाबी के साथ उनका मुकाबला कर चुके हैं कि हमने अल्लाह पर ईमान ले आए, अल्लाह के पैगंबर पर ईमान ले आए, हम आखिरत पर ईमान ले आए, हम कुरान मजीद पर ईमान ले आए। तो एक वार तो उसका जाया हो गया। अब वो हम में से कुछ के पास आया, उसने कहा अगर तुम मुसलमान हो गए हो, बस बख्शे बख्शे आए हो, तुम्हें नमाज रोजा करने की क्या जरूरत है,
बहुत से लोग शिकार हो गए। उन्होंने कहा कि नहीं नहीं वाकई हमें क्या जरूरत नमाज पढ़ने की, हमें क्या जरूरत है रोजे रखने की, जो यहां बच गए फिर आके खड़ा हो गया आके कि बस नमाज रोजा हज ज़कात से तुमने साबित किया कि तुम अल्लाह के बंदे हो, लेकिन पूरी जिंदगी अल्लाह के हुक्मों में गुजारने की क्या जरूरत है। खामखा हम में से बहुत से लोग उसका शिकार हो। फिर जो यहां भी बच गए तो उन्हें कहा कि बस अल्लाह के बंदे हो तुम, लेकिन इंसानों की खिदमत तुम पर फर्ज नहीं है। ये टिपिकल किरदार है ना कि हमें से बहुत से दीनदार लोग पांच वक्त के नमाजी तहज्जुद गुजार, लेकिन मस्जिद में कोई सवाल कर ले अपनी हाजत का तो वो पहली सफ का आदमी उसे डांटता है। ये क्या है, ये भी कि बस अल्लाह की बंदगी है, ये इंसान क्यों मांग रहे हैं। हालांकि अल्लाह ताला ने मांगने वाले का हक बयान किया है कुरान मजीद में कि फी अमवाले हक़ुल लिसाइल वल महरूम, उनके मालों में मांगने वाले का भी और हैव नॉट का भी हक होता है। कोई यहां बच गया तो फिर आ गया, बस अपनी अपनी नबेड़ो, तुम्हें किसी दूसरे के मामलात में दखल देने का कोई हक नहीं है, लिहाजा तुम इसका प्रचार ना करो कि अल्लाह के बंदे बनो। हर शख्स को अल्लाह ने अकल दी है, समझ दी है, बूझ दी है, वो खुद इस नतीजे पर पहुंचे। किसने कहा कि नहीं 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 ऐसा तो बहरहाल करना ही चाहिए, मुझ पर जिम्मेदारी है, मुझ पर हक है मेरे भाइयों का, ह्यूमन फेलोज का, कि मैं उन्हें गाइड करूं। अच्छा गाइड करो, लेकिन कोई ऐसा काम ना करो कि जिससे तुम उन पर कोई सख्ती करो। हालांकि सीरतुल नबी हमें क्या बताती है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्की जिंदगी में सिर्फ दावत पेश की, फज़क्किर बिल कुरान मन यखाफ वईद, कि कुरान के जरिए से खबरदार करो हर उस शख्स को, नसीहत करो हर उस शख्स को जो मेरी डांट से डरता है। और वहां आपने एक जमात तैयार की, फिर उसमें शामिल हो गए अंसार, और फिर आपने इस फोर्स के साथ कुफर के साथ टक्कर ली और कुफर और शिर्क का खात्मा कर दिया और अल्लाह के दीन को कायम कर दिया। नतीजा क्या निकला, इज़ा जा नसरुल्लाहि वल फतह, जब अल्लाह की मदद आ गई और फतह नसीब हो गई, वराइत अन्नास यदखुलून फी दीनिल्लाहि अफवाजा, और तुमने देखा लोगों को फौज दर फौज अल्लाह के दीन में दाखिल होते हुए, फसब्बिह बिहम्दि रब्बिका वस्तग़फिरहु इन्नहु काना तव्वाबा, तो फिर अब अपने रब के हम्द की तस्बीह करो और उससे बख्शिश मांगो, बेशक वो तौबा कबूल करने वाला है। फिर कदम कदम पर वो रोड़े अटकाता है, और किस खूबसूरती के साथ उसने हमें अल्लाह ताला की बंदगी से रोका है। ये बड़ा खूबसूरत प्रोफाइल बनेगा अगर इसको सामने रखें तो। मैंने आपसे वादा किया कि अल्लामा इकबाल की नज़्म अचानक मेरे सामने आ गई उस वक्त, तो मैंने इसी को बुनियाद बनाया कि अल्लामा इकबाल ने अपनी शायरी में एक किरदार मुतारफ करवाया इबलीस का। इसकी एक बड़ी दिलचस्प तारीख समझ में आती है कि अल्लामा इकबाल ने इब्तदाई दौर में बिल्कुल एक शिकवा नामी नज़्म लिखी, जिसमें कॉलेज और यूनिवर्सिटी में पढ़ने वाले एक मुसलमान नौजवान के दिल में जो कंसर्न्स आते हैं अल्लाह ताला के बारे में, उनको आवाज़ दे दी, उनको अल्फाज का जामा पहना दिया और अल्लाह ताला से शिकायत की कि हम तो तेरे बड़े वफादार हैं, तूने हमारे साथ क्या किया, ऐसा नहीं किया, ये नहीं किया, वो नहीं किया। उसका नतीजा क्या निकला कि पूरे हिंदुस्तान के अंदर अल्लामा इकबाल के खिलाफ फतवे आ गए कुफर के, कि ये अल्लाह ताला से शिकायत करता है, शिकवा करता है, गुस्ताख। तो वहां तो अल्लामा इकबाल ने फिर जवाब शिकवा लिखी और फिर अल्लाह ताला की तरफ से उन तमाम सवालात का जवाब दिया, उन तमाम तहफ़ुज़ात और कंसर्न्स को एड्रेस किया और मुसलमानों को आईना दिखाया कि तुम क्या कर रहे हो, तुम हो हकदार कि मेरी रहमत के, मैंने तो तुम पर ये इनायात की, ये इनायात की, ये मेहरबानियां की, तुमने क्या किया। उसके बाद अल्लामा इकबाल अपनी इस हरकत से बाज नहीं आए, लेकिन अब बजाय अपने अल्फाज में कहने के, अपनी जुबान में अपनी तरफ से कहने के,
अल्लामा इकबाल ने अपने कलाम में एक किरदार मुतारफ करवाया इबलीस का, और फिर इबलीस की जबान से वो सारी बातें कहलवा दी कि जो हमें अल्लाह की बंदगी से दूर रखने के लिए करता है। यानी हमें से बहुत से लोग वो कहते हैं ना, हम लोग जो नमाज रोजा करने वाले हैं, हमसे कहते हैं यार तुम तो बस निरे अल्लाह अल्लाह करते रहते हो, थ्रिल नहीं है तुम्हारी जिंदगी में। देखो ना, अब वो ये कैसे कहते हैं, यानी एक मुकालमा है उनकी शायरी में इबलीस और जिब्राइल का मुकालमा, उसका एक शोर शेर सुनाता हूं आपको, तो आपको अंदाजा हो जाएगा कि ये क्या किरदार इंट्रोड्यूस किया था। इबलीस कहता है जिब्राइल से अलैहिस्सलाम, मैं खटकता हूं दिले यजदा में कांटे की तरह, तू फकत अल्लाह अल्लाह अल्लाह। बहुत से लोग कहते हैं ना हमें ये बात कि कोई थोड़ी बहुत ही रौनक भी होनी चाहिए, कोई थ्रिल भी होनी चाहिए, बस निरे मौलवी बन के बह गए, दुनिया देखी नहीं तुसी। अब ये बात जो है वो इबलीस की जुबान से कहलवाई है अल्लामा इकबाल ने। इसी तरह ये नज्म जो है जिसका मैंने हवाला दिया है, उसका उन्वान है इबलीस का फरमान अपने सियासी फर्जंदों के नाम। अब उसमें वो कहते हैं, लाकर ब्राह्मणों को सियासत के बीच में, जुन्नारियों को दायरे कोहन से निकाल दो। यानी पाकिस्तान बनने से पहले जो मिंबर और मेहराब है, इसका बड़ा रोब था मुसलमान अवाम पर। मिंबर और मेहराब से अहले इल्म उलमा आइम्मा जो बात कहते थे लोगों के दिल में उतरती थी, और उस पर इन जनरल अमल किया जाता था। लेकिन पाकिस्तान बनने के बाद हमारा जो दीनदार तबका था वो इलेक्शन की सियासत में आ गया। पहले बड़े आइडियल तरीके से कि उम्मीदवारी हराम है, पार्टी टिकट लानत है, पहला इलेक्शन लड़ा और उसमें होश ठिकाने आ गए कि नहीं ऐसे तो नहीं हो सकता। फिर अपने सारे उसूल तोड़कर तमाशे के अब क्या होते हैं कि एक दीनी जमात जो है, एक इस्लामी जमात एक कॉन्स्टिट्यूएंसी में, एक कॉन्स्टिट्यूएंसी में किसी पार्टी के साथ इलहाक कर रही होती है, इत्तेहाद कर रही होती है, दूसरे में उसके खिलाफ लड़ रही होती है। तो लाकर ब्राह्मणों को सियासत के बीच में, जुन्नारियों को दायरे कोहन से निकाल दो। जो दीनदार तबका है उनको पुराने मंदिरों से, पुरानी मसाजिद से, मुराद तो मसाजिद है लेकिन कहा पहले वो है कि दीनदार लोगों को सियासत में ले आओ तो उनका मस्जिद के साथ कनेक्शन खत्म हो जाएगा। जुन्नारियों को दायरे कोहन से निकाल दो। उसके बाद कहते हैं वो फाकाकश के मौत से डरता नहीं जरा, वो फाकाकश के मौत से डरता नहीं जरा, रूह मोहम्मद इसके बदन से निकाल दो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। यानी नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत हमारे दीन का जुज़्वे ला यन्फक है, उसको अदालत नहीं किया जा सकता। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस्लाम का ताज है। आप नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हटा दें तो इस्लाम गंजा हो जाएगा, उसका कोई हुस्न ही बाकी नहीं रहेगा। लेकिन बड़े तरीके से नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत को हमारे दिलों में से कुर्चा गया है, और वक्तन फवक्तन सेक्युलर वर्ल्ड हमें टेस्ट करता रहता है कि हमें हमारे दिलों में नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए गैरत कितनी है। और बड़े तरीके से यानी जो दीनदार तबके थे उनको नूर बशर का ऐसा झगड़ा दिया कि अब वो दोनों नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रसूल होने का तज़किरा नहीं करते। एक इसी पर बहस कर रहा है कि आप नूर थे, और दूसरा इसी पर जो है वो हर वक्त गुफ्तगू कर रहा है कि आप इंसान थे। लेकिन नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की असल हैसियत क्या है कि वो इंसानों में से थे, लेकिन सिर्फ इंसान नहीं थे, ऑन टॉप ऑफ दैट वो अल्लाह के रसूल थे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जिसकी मैं मिसाल दिया करता हूं, इसमें क्या शक है कि बाप भी इंसान होता है और बेटा भी इंसान होता है, किसी को शक है?
लेकिन अगर बेटे को बार बार एक ही पट्टी पढ़ाई जाए, कोनी तेरा प्यो भी इंसान ही है पुत्र, कोई गल नहीं पुत्र, तेरा प्यो भी इंसान ही है, बेटा तेरा बाप भी इंसान ही है, तू उसे आर्गू कर लिया करो, तो फिर बेटा बाप की इज्जत नहीं करेगा। यानी जो मेरी जनरेशन है इसमें और मेरे बाद वाली जनरेशन में बड़ा फर्क है। जितने भी मेरे हम उम्र मेरे आसपास के लोग बैठे हैं, उन सब से पूछ के देख लें कि कभी उन्होंने अपने वाले साहब की आंखों में आंखें डाल के बात की थी, हरगिज़ नहीं। बाप बाप था, बेटा बेटा था। अब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन पर कमेंट करते हैं मुसलमान, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रसूल होने की हैसियत का तज़किरा कम हो गया, और जो सेकुलर लोग हैं वो तो हैं ही सेकुलर। ये तब्दीली पिछले 20-25 साल में आई है कि रबीउल अव्वल के महीने में पहले 12 दिन नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत का बयान हुआ करता था रेडियो पर, टीवी पर, अखबारात में। अब क्या हो गया, अब तकारीर खत्म हो गई, सीरत का बयान खत्म हो गया, अब मुजाकरे का मौजू बन गया सीरतुल नबी भी। अब एक एंकर जो है वो बैठा है, वो अपनी बात मेहमान स्पीकर के मुंह में डालता है, उससे उस बाहर नहीं निकलने देता कि जी आप बताएं कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सदाकत के बारे में, आप बताएं हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दयानतदारी के बारे में, आप बताएं नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अखलाक के बारे में। आधे घंटे का प्रोग्राम हो जाता है हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सदाकत, दयानत, शराफत, हुस्न अखलाक के बहुत से वाकयात जो है वो ढूंढ ढूंढ कर लाते हैं और वो पेश करते हैं, सुनने वाले बड़े महजूज होते हैं कि वाह भाई वाह, मौलवियों ने तो कभी हमें ये वाकया सुनाया ही नहीं, बड़ा इंफॉर्मेटिव प्रोग्राम था। उनको पता ही नहीं चलता कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की असल हैसियत का तो तज़किरा ही नहीं हुआ। ये असल हैसियत मैं क्यों कह रहा हूं ये भी समझ लीजिए कि अल्हम्दुलिल्लाह किसी मुसलमान को इस बारे में हरगिज़ शक नहीं है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इंतहाई दयानतदार इंसान थे। किसी मुसलमान को हरगिज इसमें कोई शुबा नहीं है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इंतहाई सच्चे इंसान थे, इंतहाई खुश अखलाक इंसान थे, आप बेहतरीन बाप थे, आप बेहतरीन शौहर थे, आप बेहतरीन कमांडर थे, बेहतरीन स्टेट्समैन थे। लेकिन हमारा कलमा ना मोहम्मदुन अमीनुन है, ना मोहम्मदुन सादिकुन है, ना मोहम्मदुन खलीकुन है। हमारा कलमा क्या है, मोहम्मदुन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं। अब रसूल का तज़किरा खत्म हुआ तभी तो सलमान तासीर पैदा हो रहे हैं ना, ऐसे तो नहीं पैदा हो रहे। आज से 50 साल पहले कभी कोई मुसलमान नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तौहीन कर सकता था? ये वो सेकुलर तालीम सब उसके असरात हैं। तो अल्लामा इकबाल पिछली सदी के आगाज में गए थे यूरोप, और वहां उन्होंने ऑब्जर्व कर दिया था कि यूरोप का एक मिशन है, सेकुलर वर्ल्ड का एक मिशन है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत किसी तरह मुसलमानों के दिलों में से निकाल दी जाए, कि वो फाका कश के मौत से डरता नहीं जरा, रूहे मोहम्मद इसके बदन से निकाल दो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। उसके बाद शेर है कि फिक्रे अरब को देकर फरंगी तखय्युलात, फिक्रे अरब को देकर फरंगी तखय्युलात, ये फरंग क्या है, गोरा, वेस्ट, वेस्ट ये चाहता है, सेकुलर वर्ल्ड ये चाहता है कि हमारे जो असल अरबी फिक्र है हमारा, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दिया हुआ, कुरान मजीद का दिया हुआ, इसको वो निकाल दे हमारे दिलों में और इसको रिप्लेस कर दे सेकुलर इल्म के साथ। अब हमें से जो शख्स भी स्कूल गया और फिर कॉलेज गया, यानी उसने सेकुलर तालीम हासिल की, तो इस तालीम ने उसका एक माइंड सेट बनाया कि हकीकी वजूद सिर्फ उसी शय का है जो आंखों से नजर आए, कानों से सुनाई दे, उसका कोई जायका हो, उसकी कोई स्मेल हो, या वो हाथ से छुई जा सके,
या कम अज कम इन ज़राए से वेरीफाई हो सके। और जो चीज ना हवासे खमसा की गिरफ्त में आए बराह रास्त और ना हवासे खमसा उनको वेरीफाई कर सके, ये वेरीफाई करने वाली बात भी समझ लें कि साइंस का क्लेम है कि हर जगह इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स फैली हुई हैं पूरी कायनात के अंदर, लेकिन ना सुनाई देती हैं ना दिखाई देती हैं, ना कोई जायका ना कोई खुशबू। लेकिन अभी मेरे फोन की घंटी बजेगी और मैं कराची किसी से बात कर लूंगा, मालूम हो गया कि हाँ कोई है ऐसी वेव्स जिनके जरिए से मैंने कराची बात कर ली है। आपको फोन है आपके हाथ में, आपने उसको ऑन किया, वाईफाई क्लिक किया तो आपको नजर आ गया कि यहां इतने सिग्नल जो है वो पहुंच रहे हैं, और आपके पास किसी का भी पासवर्ड है, आप अगर वो एंटर करेंगे तो आप पूरी दुनिया के साथ कनेक्ट हो जाएंगे। तो मालूम हुआ कि यस इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स है। जबकि हमारा माइंडसेट जो कुरान मजीद बनाना चाहता है, हमारा दीन बनाना चाहता है, वो क्या है? यूमिनूना बिलगैब, कि हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह का रसूल मानकर बिन देखे उनकी बताई हुई हर बात को मानना, यह ईमान का तकाजा। कुरान मजीद का पहला जुमला क्या है? अलिफ लाम मीम के बाद ज़ालिकल किताबु ला रैब फी हुदल्लिल मुत्तकीन अल्लज़ीना यूमिनूना बिलगैब। तो जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को निकाल दिया बतौर रसूल, तो वो गैब का इल्म भी हमारे दिलों में से निकाल दिया बढ़िया सफाई के साथ। और आप में से जिन लोगों ने फिजिक्स पढ़ी है वो आइंस्टाइन की एक इक्वेशन E=mc² को मानते हैं, लेकिन जितना यकीन हमें उस इक्वेशन पर है, हालांकि हम में से किसी ने वो करके नहीं देखा कि अगर किसी चीज को रोशनी की रफ्तार से हरकत दी जाए तो वो एनर्जी बन जाएगी, तवानाई में तब्दील हो जाएगी, लेकिन हर फिजिक्स का तालिब इल्म वो इस बात को मानता है कि हो जाएगी। लेकिन इतना यकीन हमें अल्लाह के फरमान पर या नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमुदात पर नहीं है। तो फिक्रे अरब को देकर फरंगी तखय्युलात इस्लाम को हिजाज और यमन से निकाल दो। अफगानियों की गैरत दीन का है ये इलाज। जो अफगानिस्तान को पिछले 25-30 साल की तारीख को ज़हन में लाइए कि अफगानिस्तान वो मुल्क है जिसने 3 बड़ी ताकतों को शिकस्त दी है। पहले अंग्रेज को शिकस्त दी, फिर रूस को शिकस्त दी, और अब पूरे नेटो को शिकस्त दी, अमेरिका के सारे हवारियों को। अब कह रहे हैं कि अफगानियों की गैरत दीन का है ये इलाज, मुल्ला को उनके कोहो दमन से निकाल दो। गैरत, ये पठान का शियार है, पठान इस पर मरता है अपनी गैरत पर, ज्यादा उन्होंने किसी फॉरेन एग्रेशन को कबूल नहीं किया। अब ये जो अफगानिस्तान पर 2 हमले हुए अलामा इकबाल की वफात के बाद, रूस का हमला, कब्जा किया आकर रूस ने, और फिर अब अमेरिका आया वहां पर, ये दोनों अलामा इकबाल के बाद की बातें हैं। लेकिन अलामा इकबाल यूं समझिए कि उसकी खबर देकर गए हैं कि अफगानियों की गैरत दीन का है ये इलाज, मुल्ला को उनके कोहो दमन से निकाल दो, कि और लोग अफगानी होंगे जो वहां हुकूमत करेंगे। वो कौन था? करजई कौन था? अफगानी था। किसको रिप्लेस किया? मुल्ला उमर को रिप्लेस किया। मुल्लाओं की हुकूमत खत्म की और सेकुलर लोगों की हुकूमत बनाई। तो अलामा कह रहे हैं कि अफगानियों की गैरत दीन का है यह इलाज कि मुल्ला को उनके कोहो दमन से निकाल दो। उसके बाद कहते हैं अहले हरम से उनकी रिवायात छीन लो। अहले हरम से उनकी रिवायात छीन लो। आहू को मरगजारे खुतन से निकाल दो। आहू कहते हैं हिरन को, और खुतन उसका वो बाग है जिसमें खास किस्म की खुशबू होती है। हमारी रिवायात थी, बड़ी खूबसूरत रिवायात, और बड़ी सफाई से आज हमें, खासतौर पर हमारे नौजवानों को, रिवायात का बागी बना दिया गया है। दीनदार मुसलमान नौजवान जो दीन में बड़े एक्टिव हैं, लेकिन उन्हें रिवायत के नाम से चिढ़े,
वो पूछते हैं कि जी ये फलानी बात दीन में है मौलवी साहब से, ये फर्ज है? नहीं फर्ज नहीं है। कहते बस फिर ठीक है, हमने नहीं करनी। मुल्ला उमर की मिसाल दे रहा हूं आपको, आपको याद होगा कि सन 2001 में 9/11 का वाकया हुआ या किया गया, व्हाटएवर, मैं उसकी बहस में नहीं जा रहा। अमेरिका ने इसका मुर्द इल्जाम जो है ठहराया उसामा बिन लादिन को रहमतुल्लाह, इमारत इस्लामिया अफगानिस्तान के अमीर थे मुल्ला उमर रहमतुल्लाह ताला। तो उन्होंने अमेरिका से कहा कि हमें सबूत दे तो हम आपको मुल्ला उसामा आपके हवाले कर देंगे या खुद सजा देंगे, सबूत दें। अमेरिका ने कहा सबूत नहीं, बस हमारे हवाले करो। तो मुल्ला उमर ने 500 उलमा को इकट्ठा किया काबुल में, चंद दिन के लिए उनको बिठाया कि आपस में पूरी तरह मशवरा करके तो मुझे राय दो कि क्या मैं अमेरिका का ये तकादा पूरा कर दूं, दीन क्या कहता है मुझे। अब उलमा ने मुतफिका तौर पर कहा कि नहीं, जरूरी तो नहीं है, फर्ज तो नहीं है, और ऐसा करना हराम भी नहीं है, लेकिन आप उसामा से कहें कि वो खुद यहां से चले जाएं। जिनको याद है मुल्ला उमर का जवाब, उन्हें क्या कहा था कि अगरचे जायज है, उलमा ने मुझे बता दिया है, लेकिन ये अफगानियों की रिवायत के खिलाफ है कि अपने मेहमान से हम कहें कि तुम चले जाओ। तारीख रकम कर दी, तारीख लिख दी उन्होंने एक अफगानी रिवायत को, जो अगरचे फर्ज नहीं थी दीनी एतबार से, हराम भी नहीं थी, उस पर अमल किया। कायदा क्या है कि हमारी जो रिवायात हैं, अगर कोई रिवायत कुरान और सुन्नत के साथ टकराती नहीं है तो वो हमारे लिए बड़े कीमती असासा है, लेकिन अब हम उन सब को डिसओन कर चुके हैं। इसकी चंद और मिसालें मैं आपको देता हूं। हमारी एक रिवायत थी, जब मोबाइल फोन नहीं आया था, हमारी एक रिवायत थी कि जब भी लैंडलाइन फोन की, पीटीसीएल के फोन की घंटी बजती थी तो घर का कोई मर्द फोन उठाता था या घर की बड़ी खातून फोन उठाती थी। बहुओं को और बच्चियों को फोन उठाने की इजाजत नहीं होती थी, याद है आपको। लेकिन हमने खुद जब एक शौक पैदा हुआ ना कि अब बच्चियों को तालीम दिलानी तो बड़ी जरूरी हो गई, और वो तालीम भी मस्जिद की नहीं, कॉलेज की, स्कूल की, तो हमने खुद अपनी बच्चियों को फोन खरीद कर दिए। हालांकि उससे पहले भी बच्चियां कॉलेज जाती थी, तांगे लेट भी हो जाते थे, खराब भी हो जाते थे। अब हमें क्या सुझाया गया कि वैन लेट हो जाती है तो बच्ची फोन करके बता दे कि जी मैं इसलिए लेट हो गई हूं। माइंडसेट बदल गया, हालांकि फोन देना हराम नहीं था। किसी बच्ची का फोन उठाना घर में, कोई बड़ा इंपॉर्टेंट फोन हो सकता है, बच्ची घर में अकेली है, लेकिन हमारी रिवायत कहती कि बच्ची फोन नहीं उठाएगी। फिर एक कदम और आगे, कोरोना आ गया, अब ऑनलाइन क्लासेस शुरू हो गई, तो हमने अपने दूसरी जमात के बच्चे को और अपनी बच्चियों को एंड्रॉयड फोन लेके दिया और उसको इंटरनेट तक एक्सेस लेके दी। नतीजा आपको मालूम है, यानी कहां ये कि घर में फोन की घंटी बजे तो एक कवारी बच्ची या बहू वो ना फोन उठाए, कोई मर्द फोन उठाए या घर की बड़ी खातून फोन उठाए, और कहां हमने खुद अपनी बच्चियों को ये फोन दिए। आपको याद होगा बच्चियों की शादी का जो कार्ड होता था उस पर बच्ची का नाम नहीं लिखा जाता था, याद है ना। दुख्तर नेक अख्तर की शादी फलां तारीख को होना करार पाई है, आपकी शिरकत हमारे लिए बाइस इफ्तिखार होगी। अब बीच चौराहे के पंजाब कॉलेज का वो इतना बड़ा फ्लेक्स लगा हुआ है और हमारी बच्चियों की तस्वीर है उस पर नाम के साथ, बड़े खुश हो रहे हैं हम देख के। दिस इज द चेंज।
अहले हरम से उनकी रिवायात छीन लो, आहू को मरगदारे खुतन से निकाल दो, बुजुर्गों का एहतराम, बुजुर्गों की खिदमत हमारी रिवायत थी ना कि ससुर और सास की खिदमत बहू करती थी। वो रिवायत जो है वो हमने फतवा मांगा कि क्या फर्ज है बहू पर अपने ससुर और सास की खिदमत करना, जाहिर है फतवा तो आपको वही मिलेगा जो सही है, फर्ज नहीं है, तो लिहाजा हमने उसको निकाल दिया। अब घर के बड़े जो है बूढ़े भी होना है, खिदमत जो है वो अपने वालिदैन की असल जिम्मेदारी बेटे की है, बेटियों ने तो उस घर में रहना ही नहीं, और बेटे ने अपने माश का काम भी करना है, उसने बाजार भी जाना है, जॉब पे भी जाना है, अपनी फैक्ट्री में भी जाना है। अब खिदमत किसने करनी है? बहू ने करनी है, और खास तौर पर अगर कोई माजूरी आ जाए बूढ़ों को तो बेटा अपने बाप को तो बाथरूम ले जाकर और उनको कमोड पर या सीट पर बिठा सकता है, लेकिन अपनी मां को तो नहीं लेके जा सकता, मजबूरी में अपने बाप को तहारत भी करा सकता है और यह कराई जाती रही है, लेकिन जाहिर है कि अपनी मां को तो वो तहारत नहीं करा सकता। हमारे दीन के कुछ रिस्ट्रिक्शंस हैं, यहां हराम हराम का मसला आएगा, लेकिन यानी रिवायात छोड़ दी। आपको ये मजमून समझ में आएगा तो आपको खुद अपने घर में अपनी जिंदगी में कई मिसालें मिलेंगी कि हमने उन रिवायात को छोड़ दिया, और वो घर हमारे जो खुशबू से मुअत्तर थे उनमें बदबू आने लगी कि अहले हरम से उनकी रिवायात छीन लो, आहू को मरगदारे खुतन से निकाल दो। हमारे घर खुशबू से भरे हुए मरगजार थे, लेकिन अब हमारे घरों को इस तालीम ने, इस कल्चर ने, सेकुलर सोच ने आकर बदबूदार गंदगी के ढेर बना के रख दिया। और फिर आखिर में इकबाल कहते हैं इस नज्म में, यानी कहलवाते हैं इबलीस की जबान से, नज़म का उन्वान जो क्या है ना, इबलीस का फरमान अपने सियासी फर्जंदों के नाम, तो कहते हैं इकबाल के नफस से है लाले की आग तेज। ये दो लफ्ज हैं, एक है नफ्स, वो तो है सेल्फ, एक है नफस, ये सांस को कहते हैं। इकबाल के नफस से है लाले की आग तेज, ऐसे गजल सरा को चमन से निकाल दो। अलामा इकबाल का इंतकाल 1938 में हुआ, लेकिन पिछले 5 साल में आपको याद होगा, 5-6 साल हो गए होंगे, बरतानिया से ग्रांट आई तालीम के शोबे के लिए, पता नहीं 1.5 अरब की थी। तो जाहिर है जब भी कोई इमदाद आती है, कोई ग्रांट आती है तो मुफ्त नहीं आती। अभी आप अखबारात में पढ़ रहे हैं ना कि IMF जो है वो कुछ कर्जा देने लगा है हमें, लेकिन ये भी करो, ये भी करो, ये भी करो, ये भी करो। कर्जा किस बात का दे रहे हैं कि हमें मजबूर करें कि महंगाई करो? तो इसी तरह इंस्ट्रक्शन आई बाकायदा कि इकबाल को तो निकालो ना अपने निसाब में से। इकबाल के दफ़स से है लाले की आग तेज, ये उभारता है, ये याद दिलाता है कि उतर के सहरा से जिसने रोमा की सल्तनत को उलट दिया था, सुना ये कुदसियों से मैंने वो शेर फिर होशियार होगा। तुलू इस्लाम उनकी बड़ी खूबसूरत नज्म में पढ़ने के लायक है। वो जो इबलीस की मजलिस शूरा में कंक्लूड आता है कि मस्त रखो जिक्र फिक्र सुबह गाही में, इसे मुख्तर कर दो मिजाज खान का ही में इसे, कि जिसको दीन की तरफ रुझान हो जाए उसको सूफी बना दो, कि सुबह शाम तस्बीहां फेरते रहे, फेरते रहे, तहज्जुद पढ़ता रहे, लेकिन मेरे खिलाफ आवाज बुलंद ना करे। वो जो उनकी बड़ी खूबसूरत रुबाइयां हैं दो, कि परवाज है दोनों की इसी एक फजा में,
کرگس کا جہاں اور ہے شاہی کا جہاں اور، الفاظ و معنی میں تفاوت نہیں لیکن ملا کی عزا اور مجاہد کی عزا اور۔ یہ کیا بات ہے کہ ہر مسجد میں لاؤڈ سپیکر پر اذانیں ہوتی ہیں؟ اللہ تعالیٰ نے انسان کو تسبیح کے لیے پیدا نہیں کیا، بندگی کے لیے پیدا کیا ہے۔ تسبیح اس پر فرض ہے، بندہ مومن کی فارمل تسبیح نماز ہے۔ نماز میں ایک رکعت میں آپ 6 مرتبہ اللہ اکبر کہتے ہیں، اذان میں 6 مرتبہ اللہ اکبر ہے، لیکن اذانیں لاؤڈ سپیکر پہ دی جاتی ہیں، پورا علاقہ گونج اٹھتا ہے، لیکن نہ زمین ہلتی ہے نہ آسمان ہلتا ہے۔ لیکن یہی آپ سب نمازی جو ہیں وہ ذرا نکل جائیں جڑمر روڈ پر، فلیٹوں والے چوک پر جا کر اللہ اکبر کا نعرہ لگائیں، بی بی سی پہ خبر آئے گی، وائس آف امریکہ کا اس کا نوٹس لے گا، پورا یورپ اس کا نوٹس لے گا، پورا ویسٹرن ورلڈ امریکہ اس کا نوٹس لے گا۔ فیصلہ آباد میں جمعے کے بعد 150 افراد وہ سڑک پر نکل آئے اور اللہ اکبر کا نعرہ لگا دیا انہوں نے۔ تو الفاظ و معنی میں تفاوت نہیں لیکن ملا کی عزا اور مجاہد کی عزا اور۔ اور وہ جو ان کی نظم جواب شکوہ ہے، آپ کو معلوم ہے کہ کہاں کنکلوڈ کیا تھا انہوں نے اس کو؟ کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، یہ جہاں چیز ہے کیا لوح کرم تیرے ہیں، لیکن سیکولر ورڈ کیا چاہتا ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت ہمارے دلوں سے نکل جائے، بس ایک گریٹ مین کی حیثیت سے میں معلوم ہوں، اور بہت سے گریٹ مین ہیں۔ آپ کی جو ایکسکلوسیو حیثیت ہے، ان میچڈ حیثیت ہے، وہ کیا ہے کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں۔ تو یہ تبدیلی جو میں نے چند مثالیں آپ کو دی ہیں، یہ تو چند سالوں کی ہیں، اتنی بڑی تبدیلی، ہماری غیرت، ہماری شرم، کیا ہو گیا اس کو؟ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ہوش کے ناخن لینے کی توفیق عطا فرمائے، ہم جاگیں، اپنی غیرت کو بھی جگائیں، اپنی روایات کے ساتھ بھی ہو سکے تو اکثر نو چمٹ جائیں۔ لیکن آپ غور کریں کہ ایسا ایک ماحول پیدا کر دیا گیا ہے، ایسی ہمیں عادت ڈال دی گئی ہے، اب اس فون کے بغیر ہم رہ نہیں سکتے، بہت بڑا ایک عزم چاہیے اس کے لیے کہ ہم اپنے گھروں سے اس کو نکالیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اس کی ہمت اور توفیق اور بھی عطا فرمائے، اور انہیں راستہ بھی سجائے کہ ہم اب کیسے اس میں سے نکلیں گے۔ لیکن بہرحال جو چند مثالیں میں نے آپ کو دی ہیں، اللہ کرے کہ ہماری آنکھیں اس سے کھلیں، کم سے کم احساس تو ہو کہ ہم نے کیا کھویا ہے، کیا پایا ہے۔ اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین والمسلمات۔ رسول